क्या जुगाड़ है ये, वाह। के बज रहे हैं 2। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय चैनल दीपक यादव ऑफिशियल। आज एक छोटी सी राइड करना है, हम लोग को जाना है कोकन। तो मैं आपको डायरेक्ट बाइक पे दिखाता आपको, फिर हम इंजॉय साथ में मिलके एंजॉय करेंगे सफ़र का। चलो ठीक है कसा गाइस, ये अपनी धन्नू राइड के लिए रेडी हो चुकी है। ये हम लोग दोनों गाड़ियाँ राइड पे जाने के लिए रेडी हो चुकी है। विक्रम भाई, तो गाइस अब भी हम निकल चुके हैं। मैं हूँ विक्रम पे और विक्रम आगे निकल चुका है। हम निकल रहे हैं यहाँ से। चलो आगे आपको रास्ते में मिलेंगे। अभी हम लोग रुके हैं रोहित भाई को लेने के लिए। यहाँ से रोहित भाई को लेंगे, हम लोग आगे के लिए निकलेंगे। हम लोग किधर रुके हुए हैं नहीं पता, बट थोड़ा सा रिलैक्स के लिए, थोड़ा सा रिलीफ के लिए और बैठे बैठे थोड़ा हो गया था, इसके लिए रुके हुए हैं। अभी सूर्य भगवान निकले ही नहीं है। और ये रही अपनी धन्नो। मेरे को इसका एक नाम रखने का है, लक्की है। ये रही अपनी, अभी तो फिलहाल के लिए इसको धन्नो समझते हैं, बाद में इसका नाम रखता हूँ। रैपिंग कराऊंगा इसको, चेंज मारूंगा इसको फिर। अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच चुके हैं, कोंकण में पहुंच चुका हूं। और मैं अभी आपको यहाँ से, यहाँ की हरी भरी वादियाँ दिखाता हूँ किस तरह से है, यहाँ पर क्या है, कैसा है। हम लोग आए डायरेक्ट, थोड़ा थक गए थे तो सीधा सीधा हम लोग सो गए। कोंकण काफ़ी अच्छा गांव है और हम लोग इसके बारे में भी पढ़ते थे, आज हम लोग ने देख भी लिया है। और अभी क्या क्या बताऊँ भी आपको, ये देख लो आप। ये देखो गाइस, हम लोग जहाँ पर रुके हैं, सामने जिधर भी नज़र जाए भाई सब जगह पूरा जंगल ही है, जंगल है। ये कटहल का पेड़ है, ये आम का पेड़ है, ये भी कटहल है, वो आम है। गाइस गेस करो ये किस चीज़ का पेड़ है, मेरे को भी नहीं पता है, लेकिन मैंने यहाँ से पूछा तो ये काजू का पेड़ है, ये काजू का पेड़ है। और उधर हमारी गाड़ियाँ खड़ी हैं, विक्रम भाई गाड़ी खड़ी है, मेरी गाड़ी उधर खड़ी है। यहाँ पे बिल्कुल भी नेटवर्क नहीं है गाइस, थोड़ा सा गाँव तो थोड़ा जंगल टाइप एरिया है, नेटवर्क नहीं है यहाँ पे। वो पेरू का पेड़ जो सामने दिख रहा है, पेरू का पेड़ है। इसके बाद फिर ये शायद मौसम्बी का पेड़ है। उधर पे वो जो है वो सागवान का पेड़ है। मस्त वाला पहाड़ है यार, आज जाने को मिल जाता। आपको ये हमारा वीडियो और हमारा ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, हाँ शेयर कीजिए और हमारे